भाई और बहनों, खर्राटे क्यों आते हैं? खर्राटे तब आते हैं जब आपके गले के पीछे स्थित उत्तक सांस लेते समय उनके ऊपर से बहने वाली हवा के कारण कंपन करते हैं। जब ऐसा होता है तो आपके गले में घूमती हवा उत्तकों को फड़फड़ाने का कारण बनती है, जिसके परिणाम स्वरूप एक कर्कश घुर्राहट, घुरघुराहट, गड़गड़ाहट या खड़खड़ाहट जैसी आवाज आती है। खर्राटों के लिए कुछ दवाएं और उपचार के बारे में जान लेना बहुत जरूरी है। स्नोरिन ड्रॉप एक होम्योपैथिक दवा है जो लगातार खर्राटों से राहत दिलाने में मदद करती है। यह नाक की भीड़ से भी निपटने में मदद करती है। फ्रीक्वेंसी उपचार तालू को ऊर्जा देने वाली एक छोटी जांच की जाती है। इससे उत्तक सिकुड़ता है और खर्राटे कम हो जाते हैं। खर्राटे कम करने के लिए खास तकिए का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। ये तकिया हवादार होते हैं और सांस लेने में मदद करते हैं। खर्राटे रोकने के लिए ये उपाय भी अपनाए जा सकते हैं, जैसे सक्रिय रहें और पर्याप्त व्यायाम करें, स्वस्थ वजन बनाए रखें, सोते समय सिर को ऊंचा रखें, पीठ के बल सोने की जगह करवट लेके सोएं, उज्जयी प्राणायाम करें। इससे नाक साफ होती है और कफ भी साफ होता है। रीढ़ की हड्डी की उचित संरेखण के लिए पीठ के बल और करवट लेकर सोएं। स्नोरिंग डिवाइस मौजूद है जिसे नाक में लगाने पर खर्राटों से राहत पाई जा सकती है। एंटी स्नोरिंग डिवाइस या स्नोराइड एलन ड्रॉप्स 5 से 10 बूंद की मात्रा में सोने से पहले सेवन करने से खर्राटों से राहत मिलती है।